अस्सलामुअलैकुम। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि किस तरीके से टाइपिंग ट्यूटर की हेल्प से हम लोग टाइपिंग सीख सकते हैं। तो शुरू करते हैं जी। ये आपके सामने विंडो ओपन है, इसमें मुख्तलिफ ऑप्शन आ रहे हैं। तो पहले वो कह रहा है कि इसमें डिफरेंट ऑप्शंस को एक्सप्लोर कर लें, एक दफ़ा देख लें सारी ऑप्शंस को। उसके बाद जो आपको लाइक ऑप्शन आप करते हैं उसको प्रैक्टिस कर सकते हैं, जिसमें टाइपिंग मीटर की ऑप्शन है, स्टडिंग की ऑप्शन है कि अगर आपने स्टडी करना है इस कीबोर्ड के बारे में कि कीबोर्ड की कीज़ कौन कौन सी होती हैं। तो पहले ये कहते हैं कि होम रो पे आए जी। होम रो जो है वो सबसे ऊपर जो फर्स्ट रो होती है जिसमें AIJ ये सारे जो कीज़ हैं ये होम रो में होती हैं। तो इसकी प्रैक्टिस की जाए। जैसे आपके सामने मैं ख़ुद प्रैक्टिस कर रहा हूँ, ये मुख्तलिफ़ कीज़ बनी हुई हैं। आपने इन फिंगर्स की मदद से एक कीज़ को प्रेस करना है। अभी ये की जो है ये मुझे नहीं मिल रही, तो मैं इसको तलाश करता रहूँगा जब तक कि ये मुझे मिल ना जाए। तो प्रैक्टिस करता रहूँगा, तो बहुत तलाश करने के बाद ये मुझे मिल भी जाएगी। जैसे कि अब ये की मेरे ख़्याल में या तो आई है, बड़ा आई या फिर एल होगा। तो प्रैक्टिस करते रहें आप भी ऐसे जब तक कि ये आपको ना मिल जाए। तमाम कीज़ को दबाएं, इनमें से कौन सी की है, कोई एक तो होगी। ये मिल गई है, ठीक है जी। ये एल की एक फॉर्म लिखी हुई थी जो कि कैपिटल एल की एक फॉर्म है, ठीक है। आगे स्पेस दबाएं, आगे आएँ कि दोबारा वही एल और उसके बाद ये तमाम ए सेमी कॉलन स्मॉल ए स्पेस बार, ए सेमी कॉलन स्मॉल ए स्पेस बार, इस तरीके से ये तमाम कीज़ आपने दबानी है। तो दिस इज़ हाउ इट इज़ वर्किंग। टाइपिंग मास्टर इज़ वेरी इजी टू यूज़, वेरी यूज़र फ्रेंडली। आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं घर में भी। इसको डाउनलोड करने के बाद इंस्टॉल करें और इसको यूज़ करें। ये देखें, आपने जो अभी काम किया उसका रिज़ल्ट भी आ गया जी। कह रहा है कि ओके रिज़ल्ट है, गुड लिखा हुआ आ रहा है। अलबत्ता एक की में आपको प्रॉब्लम हुई है, उसने बता दिया है कि क्या मसला हुआ है आपको। आगे चलें तो ये इसमें मज़ीद ये कुछ टेस्ट आ गए हैं। आप चाहें तो आप इसको करें, ना चाहें तो ना करें। ये इस तरह मज़ीद टेस्ट आते रहते हैं, ठीक है जी। इन सब को आपने प्रेस करके अपनी जो प्रैक्टिस है वो टाइपिंग की प्रैक्टिस करनी होती है। जिस तरह अभी मैं इसकी प्रैक्टिस करूँगा ALFA, बार बार इन कीज़, क्योंकि ये होम की जो कीज़ हैं ये जो आपकी दरमियान वाली जो रो होती है कीज़ की, इसको इसमें तमाम जो होम कीज़ हैं वो अवेलेबल होती हैं, ठीक है जी। ASTF वगैरह। तो आगे चलें। अब ये बैक स्पेस और इंटर की जो प्रैक्टिस है वो इसमें करवाएगा आपको, ठीक है। ये देखें, अब इसमें ये कुछ प्रेस करेंगे आप होम कीज़ की, होम कीज़ ही हैं, लेकिन आखिर में इंटर प्रेस करना पड़ेगा आपको। हर बार आखिर में इंटर प्रेस करना पड़ेगा। तो इसकी प्रैक्टिस करें कि इंटर को किस तरीके से प्रेस करना है। जब कुछ काम लिख रहा हूँ तो बार बार आपने नई लाइन में जाना होता है, तो नई लाइन में जाने के लिए हमेशा इंटर ही होता है प्रेस। आगे हैं, ये रिज़ल्ट आ गया जी, लेसन कंप्लीटेड जी। अब अगला लेसन है, उसमें देखें, उसमें कीज़ हैं ई और आई। तो ये बता रहा है कि आपने कौन सी फिंगर्स को इस्तेमाल करना है ई और आई को दबाने के लिए। कह रहा है कि जो सेंटर वाली फिंगर है आपकी, जो मिडल फिंगर्स, इन दोनों को आपने दबाना है। ई और आई को प्रेस करने के लिए मिडल फिंगर्स को दबाएंगे आप, ठीक है जी। आगे हैं, ये देखें, अब ये प्रैक्टिस करवाएगा ई और आई की, ठीक है। जो भी कीज़ आ रही हैं उनमें ई और आई का इस्तेमाल होगा। स्पेस दबाएं, आगे चलें तो ये दोबारा ई और आई का इस्तेमाल हो रहा है इनमें। तो ये आपने वो फिर वही दरमियान वाली जो उंगली है आपकी, जो मिडल फिंगर है, उससे आपने बार बार इसको ई और आई को दबाना है, ताकि एक दफ़ा आप यूज़ टू हो जाएं तो फिर इसको इस्तेमाल करना ईजी होगा। ये रिज़ल्ट भी आ गया जी आपका कि 21 वर्ड्स पर मिनट आपकी टाइपिंग स्पीड है, ठीक है जी। आगे आए तो अब ई और आई
के बाद आगे ये मज़ीद प्रैक्टिस के लिए एक टेस्ट दे दिया है इन्होंने। ठीक है जी, तो ये आप प्रैक्टिस जितनी भी करेंगे कम है। तो इस प्रैक्टिस से ये होगा कि आपको पता लग जाएगा कि कौन सी कीज़ जो हैं वो कीबोर्ड पे किस किस लोकेशन पे हैं, वहाँ जाकर उसको दबाना कितना आसान हो जाएगा आपके लिए। बार बार प्रैक्टिस करने से आपको ये मालूम हो जाएगा कि कीबोर्ड पर कौन सी की जो है वो किधर है, फिर देखे बगैर भी आप उसको दबा सकते हैं। ये आगे मज़ीद प्रैक्टिस के लिए बार बार कुछ कीज़ को वो रिपीट कर रहा है ताकि आप यूज़ टू हो जाएं उन कीज़ के बारे में। ये आगे देखें मज़ीद, ये रिज़ल्ट आ गया जी आपका। तो इस तरीके से आप इसको प्रैक्टिस कर सकते हैं। ठीक है ना, आगे चलें। ये मज़ीद एक और टेस्ट, अब ये पैराग्राफ टेस्ट है। इसमें एक कुछ पैराग्राफ टाइप लिखा होगा, ठीक है ना, उसको मुकम्मल टाइप करना होगा तो और उसका फिर आपको रिज़ल्ट बताया जाएगा। तो ये इसको देख लें। इस प्रैक्टिस के बाद आप इतने यूज़ टू हो जाएंगे कि जो मिस्टेक्स आप करेंगे वो कम से कम रिपीट नहीं होंगी। ये देखें, इन तमाम कीज़ को, इन तमाम वर्ड्स को आपने कीबोर्ड से टाइप करना है जी। तो ये मैं तो टाइपिंग कर रहा हूँ, प्रैक्टिस चूँकि पहले की हुई थी तो अभी इजी है काम। तो आप लोग भी ऐसी ही प्रैक्टिस करें जी। ये रिज़ल्ट आ गया जी, वेरी गुड लिखा हुआ है। और अब देखें 30 वर्ड पर मिनट हो गया, लेसन कंप्लीट हो गया जी। नेक्स्ट है जी आर एंड यू। वो देखें आर एंड यू बता रहा है कि नेक्स्ट लेसन जो है वो आपका आर एंड यू पे है। आप चाहें तो उसकी प्रैक्टिस कर लें। ठीक है, तो ये तमाम कीज़ का अलग अलग जो है वो लेसन है, अलग अलग हर कीज़ की प्रैक्टिस हो रही है इसमें टाइपिंग मास्टर में। आप चाहें तो कर सकते हैं। तो जो कीज़ आपको तैयार हो गई हैं उनकी दोबारा प्रैक्टिस करने की ज़रूरत नहीं है। जो अभी तक नहीं आपको पता कि वो किस जगह पे हैं उनकी प्रैक्टिस करें। तो देखें, अब ये कुछ कीज़ हैं, इनको दबाएं, स्पेस बार को दबाएं बार बार वो। ठीक है जी, एक्सरसाइज रिज़ल्ट आ गया जी। ये आर एंड यू में भी आगे फिर वर्ड का होगा एक टेस्ट, एक सेंटेंस का होगा, फिर एक पैराग्राफ का टेस्ट होगा। तो ये तमाम टेस्ट जो हैं ये हर कीज़ के अलग अलग तमाम टेस्ट हैं। ठीक है, इस तरीके से ताकि आपको उन कीज़ के बारे में मुकम्मल जो है मालूमात हासिल हो जाए कि वो किस लोकेशन पे है। और ये देखें, यहाँ पे वो बता रहा है कि आपने अगर सही टाइपिंग करनी है तो आपका सिटिंग पोस्चर क्या होना चाहिए। आप जिस तरीके से बैठते हैं वो सारा कुछ बता रहा है कि बिल्कुल आपने स्ट्रेट बैठना है, आपकी कमर सीधी हो और मॉनिटर के बिल्कुल आइज़ के सामने हो, इन फ्रंट ऑफ योर आइज़। जो एलसीडी है वो आपके आइज़ के बिल्कुल फ्रंट हो, ना नीचे हो ना ऊपर हो। ठीक है जी, और बिल्कुल स्ट्रेट बैठना है। और इस दौरान अगर आप थक गए हैं तो आप अपने आप को आराम देने के लिए आप लेट भी सकते हैं पीछे होके, या जिस तरीके से भी आप बार बार अपनी जो पोजीशन है वो चेंज करते रहें आप। इस तरीके से ये होगा कि आप थकावट का शिकार नहीं होंगे। तमाम इसकी मुख्तलिफ हेल्दी प्रैक्टिसेस हैं जो बता रहा है कि टाइपिंग के दौरान आपने किस तरीके से अपना पोस्चर जो है वो मेंटेन रखना है। ठीक है, इससे आपको टाइपिंग में मुश्किलात का सामना नहीं करना पड़ेगा और इजीली आप अपना काम कर सकेंगे। आगे आए तो ये मज़ीद वही आर एंड यू के बारे में बता रहा है कि आर एंड यू में आ गया, पैराग्राफ टेस्ट आ गया जी। ठीक है, तो इसको देख लें। मतलब इस पैराग्राफ में आप देखें कि आर एंड यू जो है वो कहीं ना कहीं रिपीट हो रहा है। ये दो कीज़ जो हैं वो आ रही हैं, रिपीट हो रही हैं ताकि आप लोगों की प्रैक्टिस हो जाए। वन बाय वन तमाम कीज़ की प्रैक्टिस करें। ये देखिए रिज़ल्ट आ गया जी, आर एंड यू का भी। अच्छा, ये कुछ गेम्स हैं, गेम्स खेलते हुए भी आप टाइपिंग कर सकते हैं, तो वो भी देखेंगे हम। ये एक आगे फास्ट टच टाइपिंग कोर्स भी है हमारे पास, कि वो कहता है कि पूरा पैराग्राफ है बल्कि पूरा मजमून ही समझ लें आप। तो ये गेम्स भी अवेलेबल हैं, आप गेम्स खेलने के दौरान भी टाइपिंग कर सकते हैं। इसको देखते हैं। तो गेम्स की ये लिंक बना हुआ है, इस पर क्लिक करें
तो ये 2-3 टाइप की गेम्स हैं इसमें, बबल्स की, वर्ड दिस और क्लाउड्स की। बबल्स को देखते हैं। तो ये देखें जी, कुछ बबल्स में अल्फ़ाबेट्स के नाम लिखे हुए हैं। आपने उस अल्फ़ाबेट की को कीबोर्ड से दबाना होगा। जैसे ही आप उसको दबाएंगे तो वो गायब हो जाएगा। जिस अल्फ़ाबेट को आप दबाएंगे वो अल्फ़ाबेट सामने से गायब हो जाएगा। आप देख रहे हैं, मैं जिसको भी दबाता हूँ वो ख़त्म हो जाता है। के दबाया, ई दबाया, जे दबाएं, ठीक है, ई ए आ गया जी। जो भी वर्ड पहले आएगा पहले उसको दबाएं, ताकि जल्दी से जो है वो टाइपिंग आपकी अच्छी हो जाए। तो इस तरीके से ये आहिस्ता आहिस्ता इनकी स्पीड जो है वो उसमें इजाफा होता है, तो उस वक्त टाइपिंग करना ज़रा मुश्किल हो जाता है। तो अगर ये स्पीड ऐसी रही तो फिर तो आसान है, लेकिन जैसे ही ये इनकी ऊपर आने की रफ्तार में इजाफा होगा तो आपके लिए टाइपिंग करना भी मुश्किल होगा। ये देखें जी, ये रिज़ल्ट आ गया है कुछ। ये बता रहा है कि मुख्तलिफ लोगों ने टेस्ट पास किया हुआ है। आगे आए तो वर्ड दिस एक गेम है। इसमें वो कह रहा है कि मुख्तलिफ एनिमल्स, कार्स की आप नाम टाइप करें। ये मैंने तो कार्स का ऑप्शन सेलेक्ट किया। ये कार्स के नाम देखें। अब ये आप कार का नाम लिखते हैं। अगर आपने इस ग्रीन चीज़ की, जो ग्रीन सामने आपको पट्टी दिख रही है, इसके नीचे आने से पहले अगर कार का नाम लिख लिया मुकम्मल तो आप पास हो जाएंगे। ठीक है जी। तो अगर इस ये नीचे ये आ गई तो आपने अगर ना लिख सके तो आप फेल होंगे। ये साथ में मेरा स्कोर भी आ रहा है, 325 स्कोर हो गए हैं मेरे। ठीक है जी। तो जितने भी वर्ड्स आप टाइप करेंगे उतना स्कोर आपका बढ़ेगा। ये मेरा स्कोर देखिए 438 हो गया है। अगर कोई वर्ड रह जाए तो वो जो ग्रीन पट्टी है वो नीचे इसको टच कर लेगी और आप फेल हो जाएंगे। ये मेरा नाम आ गया जी, मेरा स्कोर आ गया। आगे ये क्लाउड्स वाली गेम भी है, इसको देख लें। इसमें क्लाउड्स बने आते हैं और इन क्लाउड्स पे कोई ना कोई वर्ड लिखा होता है। यहाँ पे हमारे पास मुख्तलिफ़ कंट्रीज़ के नाम हमने मुंतखब किए थे। तो कुछ क्लाउड्स जो मिसिंग हैं वो स्पेस बार को ज़ाहिर कर रहे हैं। मतलब जब आप कुछ लिखते हैं तो बीच में कुछ जगह खाली भी तो होती है ना, वर्ड्स के दरमियान जो स्पेस देते हैं आप। तो ये जिन क्लाउड्स पे कुछ भी नहीं लिखा हुआ वो स्पेस को ज़ाहिर कर रहे हैं। स्पेस बार के ज़रिए इन पे जाएंगे। आगे ये देखिए, हंगरी एक कंट्री का नाम है, हंगरी। आगे हैं स्पेस दबाएं, आगे एक और कंट्री आ गया जी। तो इस तरह स्पेस दबाते रहें और जिस क्लाउड पे नाम लिखा है उसको कीबोर्ड से दबाएं। अच्छा जी, आगे हैं तो ये एक और स्पीड रेस है जी। इसमें आप ये देखें, मुकम्मल जितने भी ए से लेके जेड तक अल्फ़ाबेट्स हैं, कहता है कि जेड से शुरू हों और इनको वन बाय वन जो है वो कीबोर्ड से दबाएं। मतलब जेड, वाई, एक्स, इस तरह यू, वी, डब्ल्यू, तमाम जो हैं वो वन बाय वन कीबोर्ड से आपने दबाने हैं जी। ये मैं दबा रहा हूँ, देख लें आप। इस तरह करते करते इस तरह ये होगा कि हर की निशानदेही हो जाएगी कि वो कीबोर्ड में किस जगह पर है, और दोबारा उसको इस्तेमाल करना भी आसान होगा आपके लिए। इस तरीके से ये गेम भी ओवर हुई और इसका रिज़ल्ट भी आ गया जी। नंबर 1 पोजीशन पे आ गया हूँ मैं। आगे हैं जी, ये कुछ टेस्ट आ गए हैं जी, टाइपिंग टेस्ट हैं। ये कहते हैं कि मुकम्मल एक मजमून है, एक ऐसे दिया हुआ है, एक स्टोरी है बेसिकली, तो उसको आपने लिखना है और टाइम आपके पास सिर्फ 10 मिनट है आई थिंक। 10 मिनट में आपने ये स्टोरी जो है मुकम्मल लिखनी होगी। अगर आप 10 मिनट के अंदर आपने लिख लिया तो आप पास हैं। ठीक है जी। तो ये इसको देखते हैं। तो ये आप प्रैक्टिस करने से आपको जो है ना वो टाइपिंग ईजी होगी। तो टाइपिंग के बड़े फ़ायदे हैं। ठीक है ना, जिस बंदे को टाइपिंग आती है वो आजकल तमाम सरकारी नौकरियां और प्राइवेट नौकरियां देख लें आप, जो ऑनलाइन इंटरनेट पर लोग पैसे कमा रहे हैं, जो भी, वो सब जो है वो टाइपिंग उन लोगों को आती है। ठीक है, तो अगर आप लोगों को टाइपिंग आती है तो आप कहीं भी जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बल्कि जिस बंदे को टाइपिंग आती है वो घर बैठ के भी टाइपिंग कर सकता है और
ऑनलाइन अपना जो है वो इंटरनेट पे कोई भी काम कर सकता है। ठीक है ना, बस लिखना आता हो, थोड़ी बहुत इंग्लिश आती हो, और टाइपिंग करें, अपने अल्फाज में लिखें। कोई चीज़ आपको आती है, अपने अल्फाज में लिखें, उसको इंग्लिश में लिखें। ठीक है जी, ये देखें ऊपर टाइम जो है वो आस्ते आस्ते कम हो रहा है। 8:34 जो है, 8 मिनट और 30 सेकंड रह गए हैं जी। जी, 8 मिनट और 25 सेकंड रह गए हैं अब। तो इस तरह टाइम जो है वो 0 सेकंड तक जाएगा। तो 0 मिनट और 0 सेकंड तक इसने जाना है। तो अगर तो ये मजमून मेरा मुकम्मल हो गया इस टाइम के अंदर, देखिए वो ग्रीन पट्टी ज़ाहिर कर रही है उस पाई चार्ट में कि इतना काम मेरा हो चुका है जी। ग्रीन पट्टी जो है वो, इसका मतलब है कि मैंने इतना काम जो है वो अपना मजमून जो है वो लिख लिया है। बाकी जो वाइट रह गया है वो अभी रहता है। तो इसमें आप देख रहे हैं कि इसमें कुछ मिस्टेक्स भी हैं। ये रेड लाइन जो नीचे लिखी हुई है, रेड लाइन आ रही है वर्ड्स के नीचे, ये मिस्टेक्स हैं। क्योंकि मैं तेज़ी में लिख रहा हूँ तो कुछ स्पेलिंग मिस्टेक्स भी हो रही हैं इसमें। तो इसलिए इसको देखें, इसको प्रैक्टिस करें, घर घर में इसको इंस्टॉल करें, कंप्यूटर पर इंटरनेट से डाउनलोड करें टाइपिंग मास्टर को, इसको इंस्टॉल करें और ये इसको देख के मुकम्मल लिखें। क्योंकि आगे जो दौर आ रहा है वो सारा कंप्यूटर का है और उसमें सब टाइपिंग हो रही है। ये मैंने इसको इंटरसेप्ट किया है, टाइम बहुत कम था। तो ये बता रहा है कि आपने टेस्ट को इंटरप्ट किया है। ठीक है जी, तो मैंने ख़ुद ही इसको बंद किया है कि ये बहुत लंबा काम है और टाइम बहुत कम है हमारे पास। ये कुछ कह रहा है कि इसको अगर आपने इसका रिज़ल्ट देखना है तो ये देखें, ये बता रहा है आपका रिज़ल्ट इस तरह आ गया जी। एक तरह का टेस्ट का रिज़ल्ट आ गया, सर्टिफिकेट टाइप चीज़। इसका आप प्रिंट निकाल के लोगों को दिखा भी सकते हैं कि मेरा ये टाइपिंग टेस्ट मैंने दिया था और ये इसका रिज़ल्ट आया, मेरी टाइपिंग कितनी अच्छी है। ठीक है जी, इतने वर्ड पर मिनट जो है वो मैं लिख सकता हूँ जी। ठीक है ना, तो ये एक तरह का सर्टिफिकेट भी आपका बन जाएगा। ठीक है जी, ये आगे आए तो ये कुछ गेम्स वगैरह, ये सारा कुछ वही है जो आप पहले कर चुके हैं। ठीक है ना, इसमें ये आप देख रहे हैं आपके सामने ये रिव्यू आ गया जी। ठीक है ना, एक रिव्यू एक्सरसाइज करनी हो, अगर आपने रिवाइज करना हो तो वो भी कर सकते हैं इसमें। ये आज का लेक्चर था जी। इसमें हमने टाइपिंग मास्टर को देखा कि टाइपिंग मास्टर जो है वो किस तरह काम होता है। टाइपिंग मास्टर में हम किस तरह टाइपिंग अपनी इम्प्रूव कर सकते हैं और इसके इस्तेमाल से किस तरह जो है हम अपनी टाइपिंग में इजाफ़ा कर सकते हैं, उसकी स्पीड में इजाफ़ा कर सकते हैं, उसकी एक्यूरेसी में इजाफ़ा कर सकते हैं और उसकी दुरुस्त कीज़ जो हैं वो टाइम के अंदर टाइप कर सकते हैं। प्लीज़ लाइक करें, वीडियो को शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।